कैसे आप लोग? उम्मीद करते हैं बहुत अच्छे होंगे। आज के इस वीडियो में हम बनाने वाले हैं एक मिक्सी, इस एक शॉर्पनर की मदद से। तो आप लोग वीडियो में अंत तक बने रहें। इसके लिए हमें चाहिए एक छोटा सा ढक्कन, इसमें यहाँ पर थोड़ा सा होल कर लेते हैं, और ये एक छोटा सा मोटर करने के लिए और हमें ज़रूरत है इस एक पेन को। इसे हम काट के थोड़ा छोटा कर लेते हैं, वो खोल लेते हैं। देख सकते हैं अब हमें इस पेन के ऊपर टाइट कर देना। देख सकते हैं और हमें ज़रूरत है इस एक छोटा सा बोतल। इसे हम सिंपली इसके हिसाब से काट के छोटा कर लेते हैं। हमारे पास ये एक आलू है, इसे काट करके उसमें छोटा छोटा टुकड़ा करके डालते हैं।